ये देख चांद। देख अब सूरज सूरज सूरज। देख अभी मेरे कबूतर दिल बनवाता हूँ ना, कबूतर से दिल। अब वो दिल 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 बनाओ, दिल दिल। छोटा नहीं, बड़ा बड़ा बड़ा। हाँ ये। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ टिकटॉक पे ये वाला वीडियो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। और गाइस देखिए, टिकटॉक ने इस वीडियो पर 3 मिलियन से ऊपर लाइक्स पहुंच चुके हैं। तो गाइस मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ, इस वीडियो को आप किस तरीके से एडिटिंग करके बना सकते हो। भाई देखिए, आपको ये वीडियो बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले उस वीडियो को लेना होगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है। इस वीडियो का आपको म्यूजिक वहाँ से ले लेना होगा। तो देखिए गाइस, आपको एक वीडियो शूट करना होगा, वो कुछ इस तरीके से मैंने साइड में किया है। बस आपको इस तरीके से कुछ मतलब करना होगा। फिर आपको दिल दिखाना होगा, छोटा नहीं बड़ा दिल। इस तरीके से आपको मतलब लिप सिंक करना होगा अपनी वीडियो में, जो कि आप साइड में देख रहे होंगे। इस तरीके से लिप सिंक कर लेना। फिर मैं आपको बताने वाला हूँ, आपको बस ग्रीन स्क्रीन में एक वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर लेना। आपको वो वहाँ पे चिपकाना होगा, और एडिटिंग किस तरीके से करना है वो मैं आपको सारा कुछ इस वीडियो में बता दूंगा। तो गाइस चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, बिल्कुल स्किप ना करना भाई। देखिए, हम कान मास्टर में आ चुके हैं। आपको मीडिया पे जाना होगा, और आपको वो वाला वीडियो लेना होगा जो कि आपने लिपसिंग किया था। तो देखिए गैस, मैंने ये वीडियो को ले लिया है। अब आपको क्या करना होगा, इसका जो म्यूजिक है उसको ऑफ करना होगा, बैकग्राउंड म्यूजिक। तो देखिए, मैंने इसका म्यूजिक जो ऑफ कर दिया है। अब आपको क्या करना होगा, आपको लेयर पे जाना होगा, मीडिया पे जाके उस वीडियो को लेना होगा जिसका आपको मतलब साउंड लेना है। तो देखिए गैस, इस वीडियो को मैं साउंड लेना चाहता हूँ, तो इस वीडियो को मैंने ले लिया है। अब आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को मतलब कैंची पे जाना होगा, एक्सट्रैक्ट ऑडियो करना होगा। तो देखिए गाइस, इसका साउंड हमारे पास आ चुका है। इस वीडियो का हमारे पास कोई काम नहीं है, तो इसको हम डिलीट कर देंगे। फिर आपको क्या करना होगा, आपको म्यूजिक को बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। फिर आपको लेयर पे जाना होगा, और मीडिया पे जाके, सॉरी गाइस, देखिए आपको लेयर पे जाना होगा, मीडिया पे जाके आपको डाउनलोड में जाना होगा। आपको वो वाला वीडियो लेना होगा, पीएनजी वाला। तो देखिए, ये ग्रीन स्क्रीन वीडियो है, इसको आपको, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना। तो देखिए, आपको छोटा करना होगा। जैसे कि गैस मैं इसको छोटा कर लेता हूँ, आपको यहाँ पे लगाना होगा। फिर आपको क्या करना होगा, आपको सबसे नीचे आना होगा, क्रोमा की को अनेबल करना होगा। क्रोमा की में आपको ग्रीन कलर सेलेक्ट करना होगा। तो देखिए गैस, मैंने ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लिया है, इसको अनेबल करेंगे तो यहाँ से कलर हट जाएगा। फिर आपको अच्छी तरीके से मैच कर लेना होगा। तो देखिए, मैं इसको अच्छी तरीके से मैच कर लेता हूँ, आप भी इसको कर लेना। गाइस देखिए, मैंने ये अच्छी तरीके से मैच कर लिया है। फिर आप इस वीडियो को मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ, ये मेरा वीडियो किस तरीके से बन चुका है। आप देख सकते हो, इस तरीके से आप वीडियो को बना सकते हो, अपनी अच्छी तरीके से लिपसिंग कर लेना। फिर आपको मतलब बहुत ही कमाल का ये वीडियो बन जाएगा आपके लिए। फिर भाई चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना भाई। आप देखना इसमें बड़ा दिल किस तरीके से, मतलब कबूतर से दिल और चांद किस तरीके से बनाया जाता है, वो मैंने आपको आज सिखा दिया है इस वीडियो में। तो गाइस, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा लगा होगा। फिर आपको क्या करना होगा, इसको एक्सपोर्ट कर लेना, टिकटॉक पे इस वीडियो को अपलोड कर देना। फिर बस इतना काम करके आपका 100% ये वीडियो ट्रेंडिंग में है, अब वायरल हो ही जाएगा भाई। और टिकटॉक न्यू यूज़र के लिए बहुत ही ज़्यादा ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। तो गाइस, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।